2 से 3 मरतबा दिन में इस्तेमाल करें या तो फिर डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक इस्तेमाल करें। इसकी जो साइड इफ़ेक्ट है वो ये है कि हल्की हुनूदगी हो सकती है और अगर ऐसा हो तो खुराक को कम कर देनी चाहिए। आज के लिए इतना ही। कल मिलते हैं एक न्यू टॉपिक के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।